अस्सलाम वालेकुम भाई गाइस, कैसे आप सब लोग खैरियत से हो? कैसे आप मोटर चेक करें आपको मैं बता रहा हूँ। ये तोशिबा का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। जो इसको लाइट कैसे चेक करते हैं दिखाते हैं। ये सही है, वन साइड चल रहा है और ये टू साइड चल रहा है। क्या करेंगे, ये देखिए इधर दिखाइए। इसको हम ब्रेक कैसे दबाएंगे? इसको ब्रेक दबा के रखिए। ये ब्रेक है ना, यूज करेंगे और वन साइड चलाना है तो ये चीज़ ठीक है ना, या इसमें लगाएंगे तो या स्पिन चल रहा है, सुखाने वाला चल रहा है। देख रहे हैं आपको दिखा होगा